प्रीतम प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। प्रीतम कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। प्रीतम कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। प्रीतम भाई कोई आपको दिल से याद कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है आदिल और मैंने कराया प्रीतम नाम की रिंगटोन। प्रीतम आपको रिंगटोन कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप प्रीतम नाम की रिंगटोन के अपने नाम की कोई भी रिंगटोन बनाना चाहते हैं जैसे कि प्रीतम नाम की रिंगटोन, तो मेरे चैनल F9 रिंगटोन को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, लाइक कर दीजिएगा, इसी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग इन माय चैनल, लाइक भी कर दीजिएगा।